नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हीलिंग हैंड्स के प्रोडक्ट ट्रेनिंग सेशन में। दोस्तों, इस सेशन में हम हीलिंग हैंड्स के आयुर्वेदिक शुगर फ्री प्रोडक्ट कफ के बारे में बात करेंगे। ये प्रोडक्ट तुलसी, मुलेठी, हनी, वसाका, पिपली और जस्ती मधु जैसी प्राकृतिक जड़ी बूटियों के मिश्रण से तैयार किया गया है। ये आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी फॉर्मूला आयुष मंत्रालय भारत सरकार द्वारा प्रमाणित है। इसमें मौजूद वसाका खांसी से राहत पाने के लिए बहुत ही उत्तम वनस्पति है। इसे प्राकृतिक ब्रोंकोडिलेटर भी कहा जाता है क्योंकि ये सांस लेने वाली नाली में से बलगम को निकालने में बहुत प्रभावी है। यदि कोई खांसी से ग्रस्त है तो ये किसी बीमारी का संकेत हो सकता है। अधिकतम खांसी संक्रमित रोगों से होती है, जैसे सामान्य सर्दी जुकाम। आमतौर पर खांसी, प्रदूषण, दम घुटना, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, फेफड़ों में ट्यूमर, दिल का दौरा पड़ना और धूम्रपान जैसी स्थितियों के कारण फैलती है। तेज खांसी से बुखार होना, ठंड लगना, सिर दर्द, बदन दर्द, गले में खारिश, नाक बहना जैसे कई लक्षण हो सकते हैं। वसाका और जस्ती मधु की उपलब्धता गले की सूजन और जलन को खत्म करने में प्रभावी है। इसमें मौजूद तुलसी खांसी से राहत पाने और अपने एंटी एलर्जी गुणों के कारण खांसी और ठंड के लक्षणों से राहत देने में फायदेमंद है। आयुर्वेद के अनुसार तुलसी दमा के लक्षणों को भी कम करने में मदद करती है। प्रदूषण युक्त वातावरण में धूल और मिट्टी के कारण सूखी खांसी हो जाती है, जिसके लिए मुलेठी रामबाण सिद्ध होती है और पाचन तंत्र को भी स्वस्थ रखती है। हीलिंग हैंड्स का ये प्रोडक्ट धूल या संक्रमण के कारण गले के ऊपरी वायुमंडल की सूजन को कम करने में भी मदद करता है। इसके सेवन से बलगम वाली खांसी से राहत मिलती है, सांस लेने में आने वाली समस्या से छुटकारा, दमे की मुश्किल से आराम और फ्लू और गले की सूजन से भी राहत मिलती है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।